الحمد لولیہ والصلاۃ والسلام علی نبیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ قال اللہ تعالی وتبارک فی القرآن المجید والفرقان الحمید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا۔ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الرؤوف الرحیم۔ اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن۔ قال الله تعالی وتبارك فی شان حبیبه مخبرا وآمرا، ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم، صلاۃ وسلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ حمد و تعریف و توصیف اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات برکات کے لیے، رسول رحمت شفیع معظم نبی محتشم حضور ختمی المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں، ارادتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد، واجب الاحترام ذوی الاحتشام معزز و مکرم سامعین، خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتاب رحمت قرآن مجید میں اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا، اے محبوب ارشاد کر دیجئے، فرما دیجئے، قل بفضل اللہ و برحمتہ، جب اللہ کا فضل اور اس کی رحمت ہو، فبذلک فلیفرحوا، تو انہیں چاہیے کہ اس فضل و رحمت کے حصول پر، اللہ جل شانہ کی اس کرم نوازی پر فرحت کا اظہار کریں، خوشی اور شادمانی کا اظہار کریں۔ ہوا خیر مما یجمعون، اور وہ جب فرحت کا اظہار کرتے ہوئے، خوشی کا اظہار کرتے ہوئے خرچ کرتے ہیں، تو وہ خرچ کرنا اس مال سے بہتر ہے جو وہ جمع کرتے ہیں۔ تو خوشیوں کا حصول اللہ جل شانہ کا شکر واجب کرتا ہے۔ جب کوئی بھی خوشی ملے تو ہمارے اوپر ضروری ہوتا ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں۔ شکریہ ادا کرنے سے نعمتیں اور زیادہ ملتی ہیں، اور شکریہ ادا نہ کرنے سے نعمتوں سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ انسانی فطرت ہے کہ جب اسے کوئی سرشاری ملتی ہے، جب اسے کوئی نعمت، رحمت یا راحت پہنچتی ہے، تو وہ اس پر خوش ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں ایک مقام پہ فرمایا، وَإِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا، جب انسان کو ہماری جانب سے کوئی رحمت ملتی ہے تو وہ اس پہ خوش ہو جاتا ہے۔ آپ ایک چھوٹے سے بچے کی گال سہلائیں، اس کو ٹافی دیں، اس کے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھیں، تو اس کا چہرہ کھل کے گلاب ہو جاتا ہے۔ ٹھٹھرتے ہوئے ماحول میں کسی کو روک کے گرم چائے پلا دیں تو اس کی طبیعت میں سرشاری آ جائے گی، اور وہ آپ کا شکر گزار رہے گا۔ تو یہ انسانی فطرت ہے، اس میں مسلمان ہونا بھی ضروری نہیں ہے کہ کسی بھی شخص کو آپ کوئی شے عطا کرتے ہیں، اسے کوئی خوشی دے دیتے ہیں، تو وہ اس سے بہت زیادہ سرشار ہوتا ہے۔ رحمتم منا، جو لفظ قرآن نے بیان کیے وہ ہے رحمتم منا، یعنی ہماری جانب سے اسے کوئی رحمت ملے۔ رحمتن نکرہ ہے یہاں، کوئی رحمت ملے، عام سی رحمت ملے، فارحا بہا، تو اس رحمت کے ملنے پر وہ خوش ہو جاتا ہے۔ آپ کی اگر توجہ ہو
तो रहमत मिलने पे वो खुश हो जाता है, और अगर रहमतुल्लिल आलमीन मिल जाए तो फिर उसकी खुशी का आलम क्या हो, फिर उसकी मुसर्रत की कैफियत क्या हो। ये बात जहन में रखिए कि हुजूर की आमद पर मुसर्रत का इजहार करना, खुशी का इजहार करना, इसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं है। उम्मत का कोई भी तबका इसका इनकार नहीं करता कि ये खुशी की बात नहीं है, खुशी की बात है। हर दौर में और हर इलाके के अपने इजहार के सलीके होते हैं और तरीके होते हैं। अगर वो शरीयत के मिजाज से मुतसादम ना हो तो उनको इख्तियार करने में कोई हरज नहीं है। फिर मरूर ज़माना के साथ बदलते हुए तकाजे होते हैं। किसी ज़माने में तलवारों के साथ, तीरों के साथ लड़ाई होती थी और वो जिहाद इस्लामी करार पाता था। आज की लड़ाई मिसाइलों के साथ और टैंकों के साथ है और ये भी जिहाद इस्लामी करार पाता है। कोई कहे कि तीरो तफंग को छोड़ के, नेजा व बाला को छोड़ के, शमशीरों को छोड़ के ये मिसाइलों पे आ जाना, ये टैंकों पे और ये जदीद आलात हरब पे आ जाना, ये दानिशमंदी नहीं है, ये सुन्नत से इनहराफ है। तो मियाँ तो सुन्नत के मफहूम को नहीं समझा। उस दौर में आलात हरब वो थे, बदलते तकाजों के साथ आलात हरब ये हुए, तो वो भी ऐन जिहाद इस्लामी था, ये भी ऐन जिहाद इस्लामी होगा। इसी तरह खुशी के मुख्तलिफ तरीके हैं। किसी ज़माने में बिल्कुल पुराने लोग जानते हैं, जब किसी के यहाँ खुशी आती तो वो गुड़ की रोड़ियाँ बाँटता, ये पुराना तरीका। फिर उसके बाद पताशे बाँटना शुरू हो गए लोग, फिर उसके बाद वो शक्कर पारे आ गए, उसके बाद फिर लड्डू आ गए, फिर मोती चूर और फिर न जाने क्या क्या। लेकिन रूह एक ही है, जो गुड़ बांटने से मुसर्रत का इजहार था वही आज जदीद जो हमारे पास मिठाई की अकसाम है उनको बांटने से भी वही मकसूद है। किसी ज़माने में किसी के यहाँ बेटा होता तो वो घर के दरवाजे पे पत्ते बांध दिया करते थे। ये उस दौर की झंडियाँ थी इजहार के लिए किस घर में खुशी आई है। तो आज के दौर में तो हमें पत्ते बांधे हुए नहीं मिलते। आज घरों के अंदर विलादत मुबारक के या मुख्तलिफ तरह के गुब्बारे लगा दिए जाते हैं या झंडियाँ लगा दी जाती हैं। तो मुख्तलिफ बदलते हुए अदवार में वो तरीके ज़रूर बदले, लेकिन जहाँ तक मुसर्रत का इजहार है वो रूह बैन ही हर दौर में, हर इलाके में, हर जो है वो कल्चर में मौजूद है। किसी भी खुशी पे मुसर्रत का इजहार, मुसर्रत और सुरूर और कैफियत का इजहार, ये इंसानी ज़िंदगी है। इस्लाम हमें मुसर्रतों के इजहार और शुक्राने की सूरत के बहुत सारे तरीके दिए हैं, उसमें से रोज़ा रखना भी है। उन तरीक़ों में से एक तरीक़ा नवाफल अदा करके शुक्र का इजहार करना भी है। खैरात बांट के लोगों को खाना खिला के मुसर्रत का इजहार करना है, लोगों को लिबास पहना के मुसर्रत का इजहार करना है। और इसी तरह दावत है, मुख्तलिफ मौके पे मुख्तलिफ चीज़ें हैं। पीर के दिन हुजूर अलैहिस्सलाम रोज़ा रखते थे। पूछा, हुजूर आप पीर के दिन रोज़ा क्यों रखते हैं? काला फीह वुलित, तो कहा इस दिन मैं पैदा हुआ था। तो अपनी विलादत का हुजूर दिन पीर रोज़ा रख के अल्लाह के शुक्राने में दिन गुजारते थे। वो हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा रब के तशक्कुर में बसर होता है। लेकिन हुजूर ने उसकी वजह बयान कर दी कि मैं इस दिन का रोज़ा ख़ास तौर पे इसलिए रखता हूँ, फ़ीह वुलिद, तो इस दिन मेरी विलादत हुई थी। अल्लाह अकबर। तो हुजूर की विलादत अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत और उस पर शुक्राना खुद मेरे हुजूर ने अदा किया है। उलमा ने लिखा है कि हुजूर की विलादत की खुशी ये अल्लाह की रज़ा का सबब और ज़रिया है। आपने सुना उलमा से कि
दीन का सबसे बड़ा दुश्मन जिसका नाम लेके मुजम्मत की गई वो अबू लहब है। पूरे कुरान में किसी और काफिर का अबू जहल का नाम भी नहीं, उतबा उतैबा और उमैया का नाम भी नहीं है, लेकिन नाम ले करके मुजम्मत अगर किसी शख्स की की गई वो तो अबू लहब की गई। हुजूर अलैहिस्सलाम जब कोहे सफा पे जलवा फिराज हुए, व अनजिर अशीरतकल अकरबीन, हुक्म हुआ पहले करीबी लोगों को आप अल्लाह का डर सुनाएं, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने करीबी लोगों में मेहनत की तो कुरैश को, सनादीद कुरैश को, बनु हाशिम को बुलाया और बुला के हुजूर ने एक बात कही कोहे सफा पे कि अगर मैं तुम्हें कहूं इस पहाड़ की दूसरी जानिब से एक लश्कर आ रहा है जो तुम्हें कुचल देगा तो क्या मेरी बात मान लोगे? तो उन्होंने कहा अगर नजर ना भी आया तो हम कहेंगे हम अंधे हैं, आप सच्चे हो, हमारी नजरों को फेर लग रहा है, आप झूठ नहीं बोल सकते, हमने 40 साल आपके शब रोज देखे तो कैसे हम ये गुमान कर लें? तो हुजूर ने फरमाया अगर मेरी जात पे इतना यकीन है तो मान लो अल्लाह एक है। अबू लहब सबसे पहले बोला तब्बन लका हुनालिका साइर अल्यौम अलिहाजा जमातना माजल्ला, कि आपका माजल्ला हाथ टूट जाए, आपने इसलिए हमें जमा किया था। तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने उसका जवाब देते हुए इरशाद फरमाया तब्बत यदा अबी लहब वतब, जालिम तेरे दोनों टूट जाए, जालिम तेरे दोनों टूट जाए। तो अबू लहब का नाम लेके मजम्मत की गई, लेकिन ये बदतरीन काफिर जब हुजूर की विलादत होती है तो इसकी लोंडी सवैबा इसको जाके खबर देती है कि तेरे मरहूम भाई के घर बेटा पैदा हुआ है, तो ये बहुत खुश हो गया, इसलिए नहीं कि नबी तशरीफ लाए हैं, इसलिए कि मेरे मरहूम भाई के घर में चरागाह हुआ। तो भतीजा होने के नाते इसको एक सरशारी और खुशी हुई, और लोंडी के खबर देने पर इसने इशारे से उसको कहा जा तू आजाद है। अल्लाह अकबर, यहां से ये भी समझें कि हुजूर ने सहने कायनात में कदम रखा, गुलामों को आजादी मिलने लगी, गुलामी की जंजीरें टूटने लगी। तो सवैबा को कहा जा तू आजाद है। खैर, अबू लहब की सारी जिंदगी आपको पता है, लेकिन जब मर गया तो हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को ख्वाब में मिला, उन्होंने कहा सुना कैसी बीत रही है? उसने कहा सख्त मुश्किल में हूं, डाढ़ी तकलीफ है, हुजूर की मुखालिफत बड़ी महंगी पड़ी, लेकिन इतना है कि जब पीर का दिन आता है जिस उंगली से इशारा करके लोंडी को आजाद किया था उससे ठंडा और मीठा मशरूब भी मिलता है और अजाब में भी कुछ कमी होती है। शारे मुस्लिम इमाम नवी के उस्ताद इमाम अबू शामा, जो बहुत बड़ा नाम है हदीस में, वो फरमाते हैं जब एक काफिर को हुजूर को नबी समझ के नहीं भतीजा समझ के खुशी करने का भी सिला मिलता है तो एक मोमिन जो हुजूर का गुलाम है और हुजूर को इमाम और मुक्तदा और नबी रसूल और महबूब समझ के खुशियां करता है उसको अल्लाह कितना कुछ अता करेगा। दोस्तारा कुजा कुनी महरूम तू के बाद दुश्मना नजरदारी, जब तू दुश्मनों को इतना देता है तो दोस्तों को कितना अता करेगा। तो हुजूर की आमद पर मुसर्रत का इजहार, बशाशत का इजहार, यह अहले ईमान का तरीका रहा है। हाँ, जो उसका अंदाज़ है, किसी को नवाफल में ज्यादा सुरूर मिलता है वो नवाफल कसरत से पढ़ ले, किसी को ज्यादा सुरूर रोजे में आता है तो वो रोजे रख करके इस शुक्राने को अदा करे, कोई जिक्र की मजलिस सजा ले, मुख्तलिफ तरीके मौजूद हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, सहाबा बैठे हुए थे, सही मुस्लिम में रिवायत है, सुनन निसाई में है और भी कुतुब हदीस में, महफिल बपा थी, तो हुजूर ने आ कहा मा अजलसकुम, क्यों बैठे हुए हो? तो जो उन्होंने जवाब दिया वो सुनिए, जलसना नज़्कुरुल्लाह व नहमदुहू अला मा हदाना लिदीनही व मन्ना अलैना बिका, हुजूर हमारे बैठने का मकसूद यह है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं इस बात पर कि उसने हमें हिदायत दीन अता की, व मन्ना अलैना बिका, और आपकी सूरत में हमारे ऊपर एहसान किया, हमें आप अता हुए, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करने की मजलिस सजाए बैठे। अब बात तो सादा सी थी, लेकिन मेरे हुजूर ने उनसे कहा क्या तुम इस बात पे कसम दे सकते हो कि इसीलिए बैठे हो?
तो उन्होंने कहा जी हम कसम देते हैं हम इसीलिए बैठे, हमें उठाओ कसम। तो सहाबा ने बाकायदा कसम दी, हम कसम उठाते हैं हमारे बैठने का मकसद ये है कि अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं और आपकी सूरत में जो इनाम खुदाबंदी मिला है उस पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। हुजूर ने बाकायदा उनसे कसम ली और उन्होंने बाकायदा कसम दी। अब सहाबा को हैरत तो थी कि ये मौका कसम का तो नहीं था, लेकिन हुजूर ने कसम ली है क्यों? हैरत तो इस्तेजाब की कैफियत थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया सहाबा मैं तुमसे जो अभी कसम ली है ये किसी तोहमत की बुनियाद पर नहीं ली, यानी तुम्हारे कौल की सदाकत में मुझे कोई शक नहीं था कि मैंने कसम से तस्दीक की हो, बल्कि इसका सबब और था। बाज़कात कसम इसलिए की जाती है कि किसी मुतरद्दिदु ज़हन को मुतमईन करना होता है और बाज़कात कसम वाकया की अहमियत को बढ़ाने के लिए की जाती है। कोई बंदा कह रहा है कि जनाब फलां साहब आ रहे हैं हमारे घर में, मेहमान आ रहे हैं, तो घर का ही अच्छा कहता हाँ कसम अल्लाह की, तो इसका यह मतलब नहीं कि उसके शक होता है, उसकी खुशी और उसकी मुसर्रत के इजहार को बढ़ाने के लिए वो कहता है कि हमारे घर के अंदर आज फलां आ रहा है, तो वो कहता अच्छा कहता हाँ हाँ कसम अल्लाह की वो आ रहा है। तो ये मुतरद्दद का शक दूर करने के लिए कसम नहीं है ये, बल्कि उसकी खुशी और सरशारी को पुख्ता करने के लिए है। तो अरबों में कसम मुख्तलिफ वजह से की जाती थी। तो हुजूर ने फरमाया ये जो मैंने तुमसे कसम ली है ये किसी तोहमत की बुनियाद पे नहीं ली, बल्कि इस कसम का सबब क्या है सुनो। फिर हुजूर ने खुद बताया, फरमाया तुम यहां बैठे थे, मैं हुजरे में बैठा था, अतानी जिब्रील अलैहिस्सलाम, मेरे पास जिब्रील अमीन हाजिर खिदमत हुए, फअखबारानी अन्नल्लाह युबाही बिकुमुल मलाइका, तो मुझे उन्होंने खबर दी है, महबूब जरा बाहर तो निकल के देखो, सहाबा तुम्हारे इस अमल पर अल्लाह फरिश्तों में नाज कर रहा है, अल्लाह फरिश्तों में फख्र कर रहा है कि देखो मैंने इनको नेमत दी, कितने कदरदान निकले, उस नेमत का शुक्राना अदा कर रहे हैं। और आज अगर हम अपने घर में बैठ के, अपनी मस्जिद में बैठ के हुजूर की सूरत में इनाम खुदाबंदी का शुक्रिया अदा करते हैं तो अल्लाह की रहमतों से बाईद नहीं कि अल्लाह फरिश्तों से कहे देखो सदियां बीत गई ये आज भी शुक्राना अदा कर रहे हैं और ये बात मेरी और आपकी बख्शिश की जमानत करार पाए। तो हुजूर की सूरत में जो इनाम हुआ, हजरत एहसान बिन साबत अक्सर कहा करते थे मन्ना अलैना रब्बुना अम्बासा फीना मुहम्मदा, हमारे रब ने हमारे ऊपर एहसान कर दिया है कि मोहम्मद अरबी अता कर दिए। सारी जिंदगी सजदे में सर रख के शुक्र अदा करते रहें, हक के शुक्र फिर भी अदा ना हो। मैं तो कहा करता हूं हमारे बदन पे इतने बाल नहीं है जितने रसूलुल्लाह के एहसानात हैं, हमारा बाल बाल कर्ज़े रिसालत में जकड़ा हुआ है, सारी जिंदगी उनके गीत गाएं। मैं एक रात के मीलाद का सिर्फ कायल नहीं हूं कि एक रात मीलाद कर लो और पूरा साल छुट्टी, सारी जिंदगी हुजूर का नाम जपो, सारी जिंदगी हुजूर पे दरूद पढ़ो, लम्हा लम्हा हुजूर के जिक्र का चरागा करो, सिर्फ अपने घरों में, अपनी चहार दीवारियों में और अपने बाजारों में झंडियां ही ना लगाओ, बल्कि दिल के एक एक फर्द पे नामे मोहम्मद की झंडी लगाओ, सिर्फ मंडेरों पे चरागा ही ना करो, बल्कि दिल की अंधेर गलियों में भी हुजूर के नाम का चरागा करो, अंदर भी रोशनी हो बाहर भी रोशनी हो, हुजूर पे दरूद पढ़ो, हुजूर का जिक्र करो, अपने बच्चों को बिठा करके हुजूर के कसीदे सुनाओ, हुजूर की शानें सुनाओ, हुजूर की सीरत बताओ उन्हें, अपने घर के माहौल के अंदर, अपनी मस्जिद में, अपनी गली में, अपने दोस्तों में हुजूर का जिक्र करो। दोस्तों आपस में बैठो तो कहो यार अल्लाह का कितना करम हो गया कि अल्लाह ने हमें हुजूर अता कर दिया। दोस्तों में बैठे जब यूं बात करोगे तो अल्लाह की रहमतें किस कदर तुम्हारे ऊपर बरसेगी। अपनी अकीदतों का इजहार करो, वहां कमियत नहीं देखी जाती, वहां कैफियत देखी जाती है, वहां मकदार नहीं देखी जाती, वहां मयार देखा जाता है। वो चेहरा और चेहरे का तिल नहीं देखते, वो बंदे का दिल देखते हैं, वो देखते हैं कौन किस खुलूस के साथ मोहब्बत लेकर के आया है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दस देहलवी बहुत बड़ा नाम है, तमाम मकातिब फिक्र के नजदीक मोतबर नाम है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दस देहलवी फरमाते हैं मेरे वालिद शाह अब्दुल रहीम मुहद्दस देहलवी हर साल हुजूर का मीलाद करते थे और अपनी अपनी इस्तेताद के मुताबिक लोगों में, आने वालों में कुछ खाना भी तकसीम करते। एक साल हालात इतने पतले थे कि उनको मुयस्सर न था कि लोगों को भरपूर खाना खिला सकें, लेकिन कहा चलो नागा ना हो, एक तसलसल जारी रहे, तो उन्होंने चने बांट दिए बाद में।
लेकिन दिल में तश्वीश थी कि इस मर्तबा मन की मंशा पूरी नहीं हुई। तो इसी हालत में सो गए, सोए तो मुकद्दर जागा, हुजूर का दीदार नसीब हुआ। और जिसने हुजूर को ख्वाब में देखा उसने हुजूर को ही देखा। मन रानी फिल मनाम फकत रानी, फरमाया जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने मुझे ही देखा। फ़इन शैतान ला यतमस्सलु बी, शैतान मेरी मिसल हो ही नहीं सकता, ख्वाब में आकर भी हुजूर की मिसल होने का दावा नहीं कर सकता। जिसने मुझे देखा उसने मुझे ही देखा। और दूसरी बात, हुजूर जिसके ख्वाब में आए कस्त इरादे और मर्जी से आए। तीसरी बात, हुजूर अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में किसी को कुछ अता किया तो वो हकीकत में अता किया। वैसे मैं ख्वाब में किसी से कुछ लेता हूं, आप ख्वाब में किसी से कुछ लेते हैं या किसी को कुछ देते हैं तो वो महज ख्वाब होता है। आपने किसी से कर्ज लेना हो तो वो ख्वाब में आके अदा कर दे तो सुबह उठ के खाते से नाम काट देंगे, आप कहेंगे ख्वाब में अदा किया। भूख में तड़पते सो गए, रात आली नसब होटल से खाना खाते रहे, सुबह भूख महसूस करेंगे या नहीं? ख्वाब में खाया है ना। वो क्या किसी ने कहा 100 बार मेरे हाथों में तेरा दामन आया, जब आंख खुली तो अपना ही गिरेबान था। कुछ नहीं होता, ख्वाब महज ख्वाब होता है। लेकिन अगर हुजूर किसी को ख्वाब में कुछ अता करे, इमाम बुसीरी से पूछो, रात चादर मिलती है सुबह उठते हैं कंधों पे मौजूद होती है। हुजूर अता करते हैं तो हकीकत में अता करते हैं। इमाम सखावी ने अलकौलुल बदी में लिखा, एक शख्स हुजूर के रोजे पे खड़ा है और क्या कहता है, आना ज़ैफों का, मैं आपका मेहमान हूं और आपके होते हुए किसी और दर पे तो नहीं जाना। आका जी मैं तेरा होके खैर मंगा दर दर दा, मरियल कुत्ता क्यों अखवावा एडे बख्ता वरदा, जब मैं तेरी चौखट पे हूं तो किसी और से क्यों मांगू। और मेरे इमाम बोले, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमार। कोई झोली में चंद टुकड़े डाल भी दे तो सारी जिंदगी जितलाएगा। अल्लाह अकबर, आरफ अब्दुल मतीन ने तो कलम तोड़ दिया ना। और जितने भी सहारे हैं सुबक करते हैं, इज्जत नफ्स बढ़ाता है सहारा तेरा, हर आसरा कमजोर करता है लेकिन नबी का आसरा सरबुलंद करता है। किसी चौधरी का खान वडेरे का मांगत सर उठा के चल सकते कि मैं फलां का मांगत होता हूं और जिसको खैरात मदीने की गली से मिली हो। इसीलिए मेरे इमाम ने मशवरा दिया, ठोकरे खाते फिरोगे उनके दर पे पड़ रहो। काफिला तो ए रिजा अव्वल गया आखिर गया, वो खड़ा ही हुजूर के रोजे पे और क्या कहता है, आना ज़ैफों का, मैं आपका मेहमान हूं और आपके होते किसी और दर पे जाऊं। अल्लाह अकबर। ये कहते कहते आंख लग गई, हुजूर ख्वाब में तशरीफ लाए, दाएं हाथ में रोटी थी, अता करते मैं खुद ले ले, कहता मैंने ख्वाब में खाना शुरू कर दी, अभी आधी रोटी खाई थी, पूरी रोटी नहीं खाई थी, आधी रोटी खाई थी कि मेरी आंख खुल गई, जब आंख खुली तो दूसरा आधा टुकड़ा मेरे हाथ में मौजूद था। वो देते हैं तो हकीकत में देते हैं। तो शाह वलीउल्लाह मुहद्दस दहलवी फरमाते हैं कि मेरे वालिद शाह अब्दुल रहीम मुहद्दस दहलवी ने ख्वाब में हुजूर को देखा, और चूंकि दिन ये अमल गुजरा था और के मेहमानों को खातर खा तवाजो नहीं कर सका था, तो हुजूर के सामने नवाओ अकसाम की चीजें पड़ी हैं, उनमें मेरे वाले चने भी मौजूद हैं और उनके साथ शफकत फरमा रहे हैं। तो यहां मायार देखा जाता है, मकदार नहीं देखी जाती, यहां कमियत नहीं देखी जाती, कैफियत देखी जाती है, यहां चेहरे और चेहरे का तिल नहीं देखा जाता, यहां आने वाले का दिल देखा जाता। यार चेहरा तो चमकदार था, इसीलिए अबू लहब कहते हैं ना, शोले की तरह चमकता हुआ, लेकिन जहन्नम का ईंधन बना, और काले रंग वाला, होंठ मोटे हैं, लेकिन काबे की छत में खड़ा अजान दे रहा है। अजान अजल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज तो उसकी दीद का एक बहाना बनी, अदाए दीद सरापा न्याज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। तो अकीदतों के रंग और मोहब्बतों के रंग हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ जब कोई पेश करता है तो राय गानी जाती, ये वफादारों का दर है, यहां बेवफाई का तसव्वुर ही नहीं है। वो हाथ पकड़ते हैं तो फिर छोड़ते नहीं हैं, इसलिए उनसे मोहब्बत का रब्त कायम कीजिए, अपनी औलादों को हुजूर का प्यार सिखाइए, अपने घरों में मिलाद कीजिए। लाजम नहीं है किसी आलम दीन को बुलाओ, आप अपने घरों में हुजूर अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़िएगा, बच्चों को बिठाइएगा और हुजूर की सीरत का कोई वाकया उनको सुनाइएगा। सहाबा अपने बच्चों को बिठा करके हुजूर की सीरत बताया करते थे, हुजूर का नक्शा बताया करते थे, हुजूर के शमाइल जिक्र किया करते थे,
और कोई सहाबी मिलता तो ताबईन जमा हो जाया करते थे और उसे पूछते थे, अच्छा बताओ हुजूर की सूरत कैसी थी, जुल्फें कैसी थी। यही मिलाद है ना। मिलाद में हुजूर के फजाइल का जिक्र होता है, शमाइल का जिक्र होता है, खसाइल का जिक्र होता है। और मौसम हज का है। एक ऊंचे टीले पे हजरत सैयदना अबू तुफैल चढ़ गए। ये आखिरी सहाबियां हैं, उसके बाद कोई सहाबी नहीं। आखिर में, सबसे आखिर में फौत हुए 110 हिजरी में। हुजूर के विसाल के 100 साल बाद तक जिंदा रहे, ऊंचे टीले पे चढ़ गए और लोगों को कहा, लोगों आओ, इस वक्त रूए जमीन पे मेरे अलावा कोई नहीं जिसने हुजूर को देखा है, बस इन्हीं आंखों ने हुजूर को देखा है। क्या नाज है। मेरे एक उस्ताद होते थे सर मोहम्मद अली हाशिर, अल्लाह उनकी कब्र पे रहमत नाजिल करे, तो वो बड़े बड़े मशाहिर अहले सुखन से मिले थे, तो वो बात करते थे, मैं मौलाना जफर अली खान का मुसाहब रहा हूँ, मैंने इकबाल को देखा है। दाग दलवी ने अपने शागिर्दों से कहा था, आने वाली सदियां तुम पे नाज करेंगी, ए लोगो तुमने दाग को देखा, तुमने दाग से बातें की हैं। यार जिसने दाग दलवी को देखा है वो तो नाज करें, जिसने इकबाल को देखा है वो तो फख्र करें, जो मशाहिर अहले सुखन के पास बैठता रहा है वो तो फख्र करें, और जिसकी आंखों ने जमाल मोहम्मद अरबी देखा है वो अपने मुकद्दर पे नाज क्यों ना करें। तो कहा, लोगों आओ, इस वक्त रूए जमीन पे मेरे अलावा कोई नहीं जिसने हुजूर को देखा हो, आओ मुझसे हुजूर की बातें सुनो। लोग जमा हो गए और कहा, सिर्फ लना रसूल अल्लाह, तुमने हुजूर को देखा है तो बताओ हुजूर कैसे थे। तो हजरत अबू तुफैल ने 3 लफ्जों में मेरे हुजूर का हुलिया बयान किया, याद कर लो। हज़रत अबू तुफैल ने कहा, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयदा मलीहन मुकस्सदा। एक तो चिट्टे रंग के थे, एक तो हुजूर का रंग गोरा था, दूसरी बात मलीहन हुजूर का हुस्न नमकीन था, और तीसरा मुकस्सदा हुजूर मुतवाजन थे, ना कद लंबा ना कद पस्त, सवा सदर वल बतन सीना और पेट बराबर, लैसा बिल तवील मुमग्गत वला बिल कसीर मुतरद्दद, ना पस्त के अजीब दिखाई दे ना इतने लंबे के अजीब लगे, बल्कि दरमियाना कद, लेकिन इजा जामा अल कौम गामरा हम, सुन लो हुजूर का कद तो दरमियाना था लेकिन जब लोगों के दरमियान चलते हुजूर के कंधे लोगों के सरों से ऊंचे दिखाई देते। अल्लाह ने शान दी अपने महबूब को, मुख चंद बदर शाह शानी, मथे चमक दी लाठ काली, जुल्फ ते अख मस्तानी। काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखमू रखी हिन मद भरी। मैं आपको मदीने की गली में ले जाना चाहता था कि हुजूर अलैहिस्सलाम की जब आमद हुई अहले मदीना ने किस तरह जुलूस निकाला, वो अकीदतों के क्या रंग थे, लेकिन वक्त सिमट गया। लेकिन इतना सुन लो कि जब हुजूर तशरीफ लाए तो जनूबी समत से हुजूर आए थे, जब उन्होंने देखा ना तो अचानक विदा के पहाड़ों की ओट से हुजूर दिखाई दिए, तो स्याह पहाड़ हैं, तो उनसे जब हुजूर का चमकता हुआ चेहरा दिखा ना तो बेसाख्ता उन्होंने कहा, तलअल बदर अलैना, वो देखो चांद चढ़ गया है, तलाल बदलो अलैना, वो देखो चांद चढ़ गए। ये शायरी खुद ब खुद होती है, खुद ब खुद तरतीब, एक होती है आवुर, एक होती है आमद, ये आमद है, तलाल बदलो वो देखो चांद चढ़ गया, मिन सनियातिल विदाई वजह बशुक्र अलैना, मुर्रख इस्लाम हफीज जालंधरी नक्शा कहते हैं, जुनूबी समत से उठा एक नूरी गुबारा घर, जुनूबी समत से उठा एक नूरी गुबारा घर, सवादे शहर में दाखिल हुआ नाका सवार आकर, जुबां पर अशरकल बदरो अलैना की सदाएं थी, दिलों में मादा लिल्लाह दाई की दुआएं थी, नबुवत की सवारी जिस तरफ से हो के जाती थी, दरुदो नात के नगमात की आवाज आती थी, कहीं मासूम नन्नी बच्चियां थी दफ बजाती थी, रसूले पाक की जानब इशारे करके गाती थी, और कहती क्या थी, हम हैं बच्चियां नज्जार के आली घराने की, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने, खुशी है आमिना के लाल के। अजीब रंग बिखरे हुए थे, हुजूर ने जब बच्चियों को देखा
तो फरमाया तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? उन्होंने कहा हम दिलो जान से आपसे प्यार करती है। तो हुजूर ने फरमाया वल्लाहि आना ओहिब्बो कुन्ना, अल्लाह की कसम मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। लोग घरों को सजाए बैठे, हलुम्मा इलैना या रसूल अल्लाह, इलल आदादे वल उद्दाते वल मन, हुजूर आ जाओ ना, आ जाओ, हमारे पास असले भी हैं, किसी ने हमला किया तोड़ के रख देंगे, हमारे बड़े बड़े घर हैं, मेहमान आए संभाल लेंगे, रुक जाओ ना हमारे घर। अब इतने चाहने वाले हों तो किसको पजीराई दें। हुजूर ऊंटनी की मुहार गर्दन पर डालते, फरमाते खल्लु सबीला नाकति मामूरा तो मिन अल्लाह, इसकी राहें छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म की पाबंद है। कहते हैं लोगों ने ऊंटनी को चारा दिखाना शुरू कर दिया कि चलो ऊंटनी बैठ जाए। अल्लाह अकबर, पानी हड़ा नू लोड़ की राह बरांदी, पहुंचे आप दरियार सरकार। यारा यार, जब मोहब्बत पैदा होती है यार मनाने के ढंग भी सीख लिए जाते हैं, मोहब्बत बता देती है महबूब को कैसे मनाना है। लेकिन हुजूर फरमाते खल्लु सबीला नाकति मामूरा, राहें छोड़ दो, मेरी ऊंटनी अल्लाह के हुक्म की पाबंद है, ये सब्ज चारों के लालच में आने वाली नहीं है, छोड़ो छोड़ो इसका रास्ता। अल्लाह अकबर, जब बनू नज्जार के महल्ले से हुजूर गुजरे, यही बच्चियों ने ताला बदर अलैना पड़ा था और यही महल्ला हुजूर के ननिहाल का महल्ला था, उन्होंने जो लफ्ज कहे इमाम सालही ने, अल्लाह उनकी कब्र पे करोड़ों रहमतें नाजल करे। सुबलुल हुदा व रिशाद में मैंने कई मरतबा ये मुकाम पढ़ा है, बाबुल हिजरा, मुस्लिम शरीफ, बाकी कुतुब हदीस में भी है, लेकिन इमाम सालही ने बहुत सारी हदीस जमा की है और उन्होंने यहाँ जो मंजर बयान किया है, उन्होंने जो लफ्ज कहे ना, जब हुजूर आए बनू नज्जार के महल से गुजरने लगे तो जरा लफ्जों की चाशनी देखिए, उन लफ्जों से टपकते शहद को देखिए। तो उन्होंने आगे बढ़ के हुजूर को दावत दी और लफ्ज क्या कहे, हलुम्मा इला अखवाल का या रसूल अल्लाह इलल आदद वल उद्दत वल मन, हुजूर इधर तो रुक जाओ, ये तो आपके मामुओं के घर है, ये तो आपके ननियाल का महल्ला है। लेकिन हुजूर ने फरमाया कि बस मेरी राहें छोड़ दो। फिर ऊंटनी जाके कहां बैठी, नीवियां दा परौना है मेरा नबी, कोठियां ते चढ़े वेख दे रह गए, साहल और सुहेल दो यतीम बच्चे थे और उनकी खाली जगह पड़ी थी, जाके ऊंटनी वहां बैठ गई, उठाया गया फिर बैठ गई, करीब तरीन मकान हजरत अबू अय्यूब अंसारी का था, दौड़े आए सामान उतारने लगे, कहा हुजूर ऊंटनी को अब ना उठाओ, अब तो मेरे बख्त जाग पड़े हैं। फिर उनकी कैफियत क्या थी, इमरोज शाह शाह मेहमान शुदस्तो मारा, इमरोज शाह शाह मेहमान शुदस्तो मारा, जिब्रील बा मलाइक दरबान शुदस्तो मारा। वो कहते हैं आज शाहों का शाह मेरे घर का परौना बन गया है, ये अबू अय्यूब अंसारी के जज्बात हैं, आज शाहों का शाह, आज खुसरवे हसीना माहे नाजनीना, आज इमामुल अंबिया मेरे घर का परौना बनाए, कहां मैं कहां निकहते गुल, बादे सबा तेरी मेहरबानी, कभी ऊंटनी के पांव चूम रहे हैं तेरे वक्त के तू मेरे घर तक ले आई। तो कहा इमरोज शाह शाह मैं माशु दस्तो मारा, आज शाहों का शाह मेरे घर का मेहमान है। फिर आगे क्या कहते हैं, जिब्रील बा मलाइक दरबान शुदस्तो मारा, लोगों जिब्रील को देखो, आज मेरे घर का पहरा दे रखा है, आज मेरे घर का चौकीदार बना हुआ है, क्योंकि मेरे घर में हुजूर ठहरे हुए हैं। तो क्या हुजूर की आमद का जुलूस था यार, सहाबा ने जो हुजूर के आमद का जुलूस निकाला, हम तो वो रंग पेश नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको कहूंगा दुरूद पढ़ते हुए आज जुलूस में शामिल हो, हुजूर के जिक्र से सरशार होकर जुलूस में शामिल हो, और पूरे नज्म के साथ अगर आपके जुलूस में कोई किसी की गाड़ी घुस भी आती है, उसको प्यार देना, उसको रास्ता देना, और उसको हुजूर की रहमत का एहसास हो कि ये रहमत को मानने वाले लोग हैं, और हुजूर पे दरूद पढ़ते रहना, अकीदतों के रंग में रहना। उम्मीद है कि जिस तरह हुजूर ने उन बच्चियों से कहा जो हुजूर के जुलूस में शामिल थी कि क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, तो उन्होंने कहा जी जी, हम इसीलिए तो आपके कसीदे पढ़ रही हैं। तो हुजूर ने फरमाया वल्लाह मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ, तो हो सकता है हुजूर हमें फरमाए मेरे मिलाद के जुलूस में आने वालों मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह आपको सलामत रखे, व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।